जब कोई फाइटर जेट हवा में खराब हो जाता है तो युद्ध के दौरान यह उसे नुकसान पहुंचता है, तो पायलट अपनी जान बचाने के लिए इंजेक्ट सीट का इस्तेमाल करता है। खतरे की स्थिति में पायलट एक खास इंजेक्शन हैंडल खींचता है, जिससे सबसे पहले विमान की कैनोपी, जिसको शीशा भी कहते हैं, विस्फोट तकनीकी से हट जाता है। इसके तुरंत बाद शक्तिशाली रॉकेट सिस्टम सीट को पायलट सहित तेजी से ऊपर की ओर बाहर फेंक देता है। बाहर निकलते ही पहले ही छोटा पैराशूट खुलता है, जो सीट को स्थिर करता है। सुरक्षित ऊंचाई पर पायलट सीट को अलग हो जाता है और फिर मुख्य पैराशूट खुलता है, जिससे वह धीरे धीरे नीचे उतरता है। यह पूरी प्रक्रिया केवल 2 से 3 सेकंड में पूरी हो जाती है और आधुनिक फाइटर जेट में यह सिस्टम शून्य ऊंचाई और शून्य गति पर भी काम करता है, जिससे पायलट की जान सुरक्षित रहती है।